नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा नीति में। दोस्तों, बीएसएससी इंटर लेवल 2014 जिसकी वैकेंसी 12,140 पदों के लिए आई हुई थी, इसका 2018 में प्री एग्ज़ाम होता है, 2020 में मेंस एग्ज़ाम होता है। उसके बाद मेंस एग्ज़ाम के रिजल्ट के बाद टाइपिंग टेस्ट के लिए अभ्यर्थी कई महीनों से प्रदर्शन कर रहे हैं, हर चीज़ कर रहे हैं, लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं लिया गया। आज इतने दिनों बाद ओम प्रकाश पाल जो सचिव हैं बीएसएससी के, उनका बयान आया है और उस बयान में भी कोई इसके लिए दिलचस्पी नहीं दिख रही कि हाँ वो भी चाहते हैं कि ये वैकेंसी जल्द से जल्द क्लियर हो। तो पूरा बयान आपको दिखाएंगे और पूरा समझाएंगे इस वैकेंसी के बारे में। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि जॉब से रिलेटेड कोई भी नई अपडेट हो वो आपको मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं कि क्या है इसके बारे में आज जो न्यूज़ पेपर में है वो क्या है। तो दोस्तों, ये रहा, आप देख सकते हैं कि विज्ञापन के 4 वर्ष बाद पीटी, 7 साल बाद भी टाइपिंग टेस्ट का इंतजार। अब पूरा खबर आप देख लीजिए दोस्तों कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग 7 वर्ष में भी प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा की प्रक्रिया पूरी नहीं कर सका है। अभी भी इस कवायद को पूरा करने में 2 महीने और लगेंगे। आयोग की ओर से अभी भी टाइपिंग टेस्ट और शारीरिक दक्षता की परीक्षा ली जानी है। इस विलंब में से छात्रों में आक्रोश है। इसके लिए कई बार अभ्यर्थी आयोग कार्यालय पर प्रदर्शन कर चुके हैं। बीएसएससी ने वर्ष 2014 में राज्य के 2 दर्जन से अधिक विभागों के 12,140 पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया था। परीक्षा के लिए लगभग 18 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। पहली बार 29 जनवरी एवं 5 फरवरी 2017 को परीक्षा आयोजित की गई। प्रश्न पत्र लीक हो जाने का मामला उठने के बाद परीक्षा रद्द कर दी गई। मामले की जांच सरकार ने एसआईटी गठित की। तत्कालीन अध्यक्ष व सचिव की गिरफ्तारी भी हुई थी। मामले में अब भी सचिव जेल में है। अब देखिए दोस्तों, ये तो इसकी जानकारी हो गई। तो अब देखिए कि बीएसएससी में 2014 में प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए विज्ञापन निकला। बीएसएससी अब तक पूरी नहीं कर सका है 12,140 कर्मचारियों की नियुक्ति प्रक्रिया। प्रश्न पत्र लीक होने के बाद रद्द की गई थी वर्ष 2017 में हुई पीटी परीक्षा। अब ओम प्रकाश पाल का बयान देखिए दोस्तों, ये रहा कि प्रथम इंटर स्तरीय अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट के लिए सेंटर का चयन हो चुका है। शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए भी पुलिस विभाग एवं वन पर्यावरण विभाग का पत्राचार किया गया है। दोस्तों, ये लेटर लिखा गया है, अभी इसका कोई जवाब नहीं आया है। पहली बात तो ये दोस्तों, कोरोना को लेकर परीक्षा पर लगी रोक हटते ही टाइपिंग टेस्ट लेने की तिथि तय कर दिया। कहने का मतलब दोस्तों, क्या ये कोरोना को लेकर जो परीक्षा पर रोक लगी थी वो हटाने का कार्य स्टूडेंट का है, क्या ये अभ्यर्थी का है? ये काम दोस्तों सचिव का है, वो करेंगे ना। मतलब अपने काम को सीरियसली ले रहे हैं और न्यूज़ में छिपा रहे हैं कि मैं काम कर रहा हूँ। इस बयानों से पूरी की पूरी लगता है कि ओम प्रकाश पाल चाहे बीएसएससी इस वैकेंसी को अभी, और ये जो मतलब इसमें लिख दिया गया है कि लगेंगे अभी 2 से 3 महीने, और ये गलत है दोस्तों। ये 2-3 महीने लगे, ऐसे अगर चलता रहा तो ये 2-3 साल लग जाएंगे। ये रहा अभी भी क्या बात, 2-3 महीने लगेंगे। तो दोस्तों, ये 2-3 महीने नहीं, अभी भी जैसे चल रहा है ये स्पीड, ऐसे में 2-3 साल लगेंगे। आगे देखिए दोस्तों, इसमें क्या है कि प्रथम इंटर संयुक्त परीक्षा की पीटी वर्ष 2018 दिसंबर में 4 चरणों में आयोजित हुई थी। परिणाम 2019 में जारी किया गया। वर्ष 2020 में मुख्य परीक्षा हुई। अब इसमें सफल परीक्षार्थियों का टाइपिंग टेस्ट व शारीरिक दक्षता परीक्षा होनी है। इसके संपन्न होने के बाद परीक्षा का परिणाम घोषित किया जाना है। छात्र एकता मंच के अध्यक्ष दिलीप कुमार ने बताया कि वर्ष 2014 की परीक्षा को फाइनल करने के लिए कई बार आंदोलन हो चुका है। आयोग परिणाम की तिथि जल्द नहीं घोषित करेगा तो अब बड़ा आंदोलन किया जाएगा। इससे अभ्यर्थियों को काफ़ी नुकसान हुआ है। दोस्तों, बात सही है। अगर क्या आयोग 2014 से जो ये वैकेंसी 14 में पूरी होनी थी या फिर 15 में पूरी होनी थी, क्या ये 7 साल का आयोग छात्रों को सैलरी देगा? क्या उनका जो ये समय खराब हुआ है उसकी भरपाई करेगा? ऐसा नहीं है दोस्तों। उनको जो जल्द से जल्द इस नियुक्ति की प्रक्रिया को पूरी करनी चाहिए। और इसमें कहीं से भी ओम प्रकाश पाल के बयान में जो आप यहाँ देख रहे हैं, इसमें कहीं से भी पॉजिटिव कुछ नहीं लगा कि हाँ ये रिजल्ट देने के पक्ष में है। तो बाकी की जानकारी मैं देते रहूँगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि जो भी नई अपडेट हो, कोई भी जॉब से रिलेटेड, वो आपको मिलती रहे। धन्यवाद। पिघला दे